ये बताओ कहाँ से आप? प्रतापगढ़ से। तो ये प्रॉब्लम जो रहती तुम्हारी कमर में और पैरों में कब से रहती थी? सर 1 साल हो गया। 1 साल हो गई। कहाँ कहाँ दिखाया था आपने? इलाहाबाद में दिखाया था और 3 डॉक्टर को। 2-3 साल? हाँ अच्छा, और कहाँ कहाँ दिखाया? बस इलाहाबाद में 2-3 इलाहाबाद में। अब उठ बैठ के देखना, कोई दिक्कत आ रही है? अभी तो नहीं आ रही। कहीं कोई गर्दन वगैरह में अभी तो कोई तुम्हें किसी ने, डॉक्टर साहब ने किसी ने भी वजन उठाने की, झुकने की, कोई ऐसी चीज की मना नहीं की? नहीं। जैसे आप वजन वगैरह सब उठाते रहते? हाँ। आपको ऐसी चीजों किसी की मना नहीं कर? नहीं। अब आप खुश हैं हमारे इलाज से? जी। इतनी दूर से आना आपको बेकार तो नहीं गया? नहीं सर। थोड़ा सा एक चीज बताएं, आपने कैसे यकीन किया या विश्वास किया कि मैं यहाँ ठीक हो सकता हूँ? सर मैं आपकी वीडियो कम से कम 6 महीने से देख रहा था। हाँ हाँ। तो जब देख रहा था तो लगा कि ऐसा कि जब लोग कह रहे थे कि ठीक है तो हम कहे चलो एक बार वहीं दिखा ले हम भी। और अगर तुम्हारे दिमाग में ऐसा होता कि मेरा पैसा बेकार जाएगा, गड्ढे में जाएगा, तो अरे सर इतना बर्बाद कर दिए तो और सोचे कि चलो बस जाए। हाँ, यही एक विश्वास से आप ठीक हुए। जी सर। आप कूदे, भागे, दौड़े, वजन उठाए, जो काम करें वो करें, पूरी छूटे। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, और कोई भी दिक्कत आती है उसके लिए जी सर। जी सर। नंबर 1 बार। अच्छा, आप कहाँ से भाई? जौनपुर जिला। जौनपुर से हैं? जौनपुर से हैं। आप बहुत टेंशन में थे उसके माइल, आपको मुझे पता है, क्योंकि इनकी हंसी में और आज भी देख सकते हैं तुम्हारे चेहरे में फर्क है। तुम्हें अभी अंदर से ये नहीं है कि मैं बिल्कुल ठीक हूँ, अंदर से ये नहीं है अभी ये पहले से बेहतर। अच्छा, कमर में दर्द है? कमर में दर्द अभी नहीं है, अभी नहीं। गर्दन में? गर्दन, हाथों में? हाथों पे, घुटनों में, कहीं पे? कहीं। उठ बैठ कर देखो। आप कब से बीमार थे? तकरीबन 3 साल से। 3 साल से। हाँ, तो आप लंबे टाइम से थे। 3 साल। सर में दर्द भी रहता होगा तुम्हें? नहीं सब में नहीं। पहले सिर्फ कमर। सिर्फ यही रहता था। क्या किसी ने कहाँ दिखाया था आपको? बनारस देखा है, इलाहाबाद देखा है, जौनपुर देखा है। बनारस, इलाहाबाद, जौनपुर क्या बोलते थे आप? सब डॉक्टर यही बोलते थे ऑपरेशन करना। ऑपरेशन करना है। आपको ऑपरेशन से बचाया। हाँ। तो आप खुश हैं? खुश हैं तो आज तो हंसिया सबके सामने कम से कम है। अभी कल अच्छा, वजन उठाने की बोल दिया था डॉक्टर? नहीं नहीं, वजन के लिए मना किए थे, झुकने के लिए मना किए थे। अच्छा, क्या दिखाओ? झुकने के लिए मैंने कर दिया हाँ। है? वजन उठाने के लिए मना किए थे। इधर उठाना थोड़ा सा। कोई दिक्कत आ रही है? नहीं। आप खुश रहे? कोई भी दिक्कत आती है उसके लिए ठीक। आप हमें दर्द बढ़ा के देते कि डॉक्टर साहब ये मेरे दर्द आ गया, पैर में आया, कटक आया, सिर्फ बढ़ा के देते। इसमें ना तो कोई इंजेक्शन काम करते ना कोई दवाएं काम करती, न इसमें ऑपरेशन काम करता है। ये आप खुश नसीब है जो आपने ऑपरेशन नहीं कराया। ऑपरेशन के लिए तो हर डॉक्टर बोले थे ऑपरेशन के लिए। आप खुश नसीब है। अगर पैसा भी ज्यादा मांग रहे, गारंटी नहीं ले रहे थे। और कितना पैसा मांगते थे? एक आदमी, एक डॉक्टर मांग रहा था 45,000 और 2 आदमी 50,000। 50,000। 2 डॉक्टर ने मांगे 50,000। हमने कितना दिया आपसे? 20,000। 20,000। और ऑपरेशन बचेगा, फ्री तुम्हारे पैसे बचेंगे और ओरिजिनल बॉडी होगी। आप ठीक, आप खुश हैं? अच्छा सर, ये बताइए, आप ये बता रहे हैं मुझे कम टाइम से बीमारी है, जैसे 4 महीने। इतने घुटने कैसे खराब कर लिया आपने? मालूम नहीं कैसे हुआ। हैं? 4 महीना से हुआ। उठने बैठने से कब मना कर जाता था आपको डॉक्टर ने? ये 3 महीना से। 3 महीने से। जब भी डॉक्टर को दिखाना शुरू किया तो वो बैठने के लिए मना कर बैठने के लिए मना करता था। जमीन में मत बैठो। आपने ये बताया कि ऊपर वाले ने मुझे बैठने के लिए, घुटने मोड़ने के लिए बनाए थे। हाँ। और मैं सीधे करता हूँ तो दर्द नहीं आएगा, है ना? अब आप कैसे बैठ पाते हैं दिखाओ। अभी ऐसे बैठ पाते हैं, पूरा बैठ के देखो। हाथ टेक लो, कोई बात नहीं है, हाथ टेक लो जमीन पे ऐसे। हाँ, ऐसे बैठना है। अभी परमानेंट बैठना है, ठीक है? ठीक, उठ जाओ। और आपको टेंट बैठक भी लगानी है, आपको दौड़ना भी है, भागना भी है, कूदना भी है, वजन भी उठाना, सारे काम करना। ये चीजें आपकी मना करती हूँ, वजन उठाना वगैरह नहीं मना तो नहीं किया था, लेकिन वजन तो हम उठाते थे ऐसे। अगर ये घुटना खराब नहीं हो तो टेढ़े हो जाते हैं। हाँ। जब आप अभी बोले कि टेढ़ा हो गया है। अभी टेढ़ा है। हाँ। अभी हम ऐसे और टेढ़े हो जाते हो तो मैंने इसलिए सीधे कर दिया। आप पूछे हमारे इलाज से? हाँ। कहाँ से हैं? उन्नाव से। उन्नाव से। अच्छा, थोड़ा सा इन्हें बताएं, इन बहन जी का देखो, इन बहन जी का हुआ क्या था? इनका कौन सा जब आई थी, कौन से पैर में दर्द था? ये ठीक हो गया। ये शुरू करती, फिर आपके दूसरे में आकर ये आपके नहीं आया। ये जब पेशेंट जो नए खड़े हो तो किसी को सही पूछ सकता हूँ, दोनों में ही आ जाता है। और हम ये दोनों ही ठीक करते हैं, एक को ठीक नहीं करेंगे। अगर हमने इनका एक नहीं ठीक कर दिया, एक घुटना ठीक कर दिया, दूसरा भी खराब हो जाएगा। क्योंकि ये वजन कब तक साधेगा? अगर ये चढ़े तो इसमें दर्द नहीं है, इसमें चढ़ेंगे और ऐसा करके इसी से उतरेंगे, इसमें ऑटोमेटिक दर्द आ जाएगा। तो इसी को भी ठीक करना पड़ेगा उनको, जब जाके ये ठीक है। तो इसलिए दोनों पैर आपको ठीक करना पड़ेंगे, तो जब आपके ठीक है। अब कमर में दर्द है?
अभी तो नहीं है, लेकिन बता रही ना। घुटने वगैरह में नहीं, घुटने में तो पहले से होता है। खड़े हो, बैठे 1 घंटे खड़े होकर देखिए, 2 घंटे खड़े होकर देखिए, चल के देखिए, प्रॉब्लम आए ना बता दूं। हाँ तो वही है, ज्यादा देर तक खड़े रहने बैठ। हाँ पहले डॉक्टर ने मना कर दिया होगा, नमने झुकने की, पैर उठाने की, सब मना कर दिया होगा। हाँ, वो तो सब मना करते हैं। सब काम करें। अगर आपको तकलीफ आती है तो उसको टेंशन फ्री जिंदगी, ठीक है। हमारे इलाज से खुश है नहीं है, बिल्कुल ठीक हो जाएगा, कोई टेंशन नहीं। कोई आप मैं स्पेशल नहीं बना हुआ, आप स्पेशल नहीं बनी हुई, ये स्पेशल नहीं बनी हुई है, भाई ऊपर वाले ने हमें तुम्हें बनाया, ऊपर वाले ठीक कराया, ठीक है। वो लोग इलाज ले सकते हैं। इसमें कोई हड्डी टूटने का या गंड का किसी का इलाज करेंगे, जैसे गंड लगता है, जैसे आवाज आती है कि मेरी हड्डी टूट जाएगी या मेरा कुछ हो जाएगा, ऐसा तो कुछ नहीं है। देखिए थोड़ा सा ये मेरे बड़े भाई जैसे हैं, इधर इनकी बॉडी लूजिंग पे चली गई थी, लूजिंग पे। सर देखिए इतने लोग देख रहे हैं आपको, आप पिछली कंडीशन बताएं और आज की कंडीशन बताएं। पिछली बात मेरे पैर था, मेरे पैर सुनते और मेरे शोल्डर में दर्द था, और शोल्डर में दर्द था, और मेरे उसका प्रॉब्लम बतलाए थे लीवर का। जब ये सांस लेने में आ रहा है तब आ रहा है, जो मैं भी खत्म कर दूँ, अभी खत्म कर दूँ, ठीक है। और बाकी बॉडी ठीक है, बाकी मेरे अभी सुनपन है थोड़ा, सुनपन भी है, पहले से तो काफी लाभ मिला है। ये पंखे की हवा बहुत ठंडे हो जाते हैं। सुनपन में क्या होता है, धीरे धीरे सुनपन जाता है, वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी। मैं इनकी भी शो कर लूँ, क्योंकि इनकी नस कमजोर निकली है। इलाज आपसे डबल दिया जा रहा है, शो में 2% 5% ऐसे निकल जाते हैं जो लंबे समय में थोड़ा ठीक होती है। इसलिए हमने वो लिख रखा है कि आपकी बॉडी पर डिपेंड करता है, ठीक है। अगर जैसे सुनपन में नसें लूज हो जाती है, नसें डाउन हो जाती है, ताकत नहीं रहती। जब नसें ताकत नहीं रहती, धीरे धीरे ताकत रहती, जैसे धीरे धीरे गई है। क्या साल से बीमार थे आप? मेरे को कम से कम 2 साल हो गए। 2 साल हो गए। हाँ तो थोड़ा सा बिल्कुल सही है, पहले से तो अच्छी हुई, हल्की हुई है। हाँ पहले, लेकिन